इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार इसका उच्चारण व ओ ट अ फ ओ ल waterfall. Waterfall. This is noun, and according to the dictionary, meaning is a place where a stream or river falls from a high place, for example over a cliff or rock. हिंदी भाषा में इसे जलप्रपात कहा जाता है। मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इसका नोटिफिकेशन बटन ऑन कर रखें ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपको इसकी जानकारी मिले।